दर्शक बंधु एबे आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना मिली आज पुणी वर्षा वज्रपात एवं वर्षा नहीं 17 जिला सतर्कता जारी। आज राज्य में पुणी वर्षा भिजिव उपांतर उपकूल काली अंडमान सागर सृष्टि होब घूर्णिबलय परवर्ती 24 घंटा मध्य नेब लघुचापर रूप पर पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिवो लघुचाप प्रभाव में आज राज्य किछि जिले में वर्षा आरंभ हेबो। विशेषकर दक्षिण आभंतरण ओडिशा रे घड़घड़ी बिजुली सह वर्षा हेबो। एथिपाई मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति कंधमाल झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज एवं बालेश्वर जिला को सतर्कता जारी करा जायछि। कालीठू बढ़िबो वर्षार परिमाण एवं विस्तृति प्रबल वर्षा नहीं मयूरभंज बालेश्वर मालकानगिरी नवरंगपुर एवं कोरापुट जिला को येलो अलर्ट जारी करा जायथिबा बेले वज्रपात एवं वर्षा नहीं 17टी जिला को सतर्कता जारी करा जायछि। 30 तारिख में उत्तर उपकूल ओडिशार पुरी खोर्धा नयागढ़ कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा बालेश्वर भद्रक समेत दक्षिण आभंतरण ओडिशार सबु जिले में घड़घड़ी बिजुली सह वर्षा हेबो। 11टी जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्कता जारी करा जायछि।